हमें कभी एहसास है हम जिंदा हैं, ऐश भी करते हैं, अच्छे से अच्छा खाते हैं, अच्छे से अच्छा पहनते हैं, दीन किस हाल में है, कहाँ है, पांव तले कुचला जा रहा है, इस्तेहज़ा हो रहा है, तमस्खुर किया जा रहा है। और ये ना समझिए कि मैं कोई हिंदुस्तान की बात कर रहा हूं, नहीं, तमाम मुसलमान मुल्कों में यही हाल है। हर जगह पर कहीं भी सही इस्लामी हुकूमत कायम नहीं, इस्लामी निजाम कायम नहीं। बास जगहों पर थोड़े से अहकाम शरीयत नाफिज है, उनकी अपनी बरकत है, लेकिन निजाम तो इस्लामी नहीं है। दौलत की तकसीम का निजाम इस्लामी नहीं है, सियासी निजाम इस्लामी नहीं है। इस एतबार से हमारे अंदर शदीद नफरत तो हो, अगर ये नफरत भी नहीं